हेलो एवरीवन। तो कैसे हो आप लोग। तो आज हम लोग देखेंगे कि बहुत ही इजी तरीके से कैसे घर में आप लोगों का कीबोर्ड चेंज कर सकते हो। तो सबसे पहले आप लोगों को चेक करना होगा कि एक कीबोर्ड का इशू है या दूसरा किसी चीज़ का इशू है। तो अगर कीबोर्ड का इशू है तो आप लोग चेक कर सकते हो कि उसमें कुछ फिजिकल डैमेज है कि नहीं, आप लोगों का सॉफ्टवेयर प्रॉपर्ली काम कर रहा है कि नहीं। आप लोग ऑनलाइन कीबोर्ड टेस्टर भी यूज़ कर सकते हो, ऑन स्क्रीन कीबोर्ड भी यूज़ कर सकते हो चेक करने के लिए। आप लोग डिवाइस मैनेजर से भी चेक कर सकते हो कि कीबोर्ड सही से काम कर रहा है कि नहीं। एंड और एक चीज़ होता है कि आप लोग अगर ओपन कर पाते हो कीबोर्ड तो दूसरा कोई प्लेस से आप लोग कीबोर्ड को चेक कर सकते हो। तो जो नॉर्मल चीज़ होता है कीबोर्ड के साथ वो होता है कि कीबोर्ड दबाने से कीबोर्ड काम नहीं होता है, या अचानक से बहुत सारा की दब जाता है, या लैपटॉप जब स्टार्ट होता है तो बीप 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 करके एक साउंड आता है। इसके लिए और भी रीज़न हो सकता है, मगर सबसे जनरल जो रीज़न है वो है कीबोर्ड का खराबी। तो आज ऐसे ही एक लैपटॉप का कीबोर्ड हम लोग चेंज करेंगे। देखिए ये एक लेनोवो का लैपटॉप है। तो सबसे पहले हम लोगों को बैटरी को रिमूव कर लेना है। उसके बाद स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये तीनों स्क्रू को ओपन कर लेना है। तो क्या होता है, कभी कभी लैपटॉप का कीबोर्ड अंदर से भी ओपन होता है, कभी कभी बाहर से भी ओपन होता है। तो आज ये लैपटॉप को ओपन करके देखेंगे कि इसका कीबोर्ड कैसे ओपन किया जाता है। ये बहुत ही इजी तरीका है, आप लोग अपने से कर सकते हो। तो लैपटॉप का नीचे वाला पोर्शन हम लोग ओपन कर लिया। अभी देखेंगे कि कौन सा स्क्रू खुलने से ये कीबोर्ड ओपन होगा। तो देखिए इसके पास एक एक करके कीबोर्ड का मार्क है। तो अगर हम लोग इस मार्क वाला स्क्रू को ओपन करेंगे तो उधर कीबोर्ड रिलीज हो जाएगा। तो इधर एक कीबोर्ड का आइकन रहेगा, यही आप लोगों को चेक कर लेना है। तो हमारा इधर 3 आइकन है, तो इसका मतलब 3 स्क्रू को ओपन कर लेना होगा। इसके बाद हम लोग कीबोर्ड में जाएंगे और ध्यान से इसको ओपन कर लेंगे। मैं सभी तरीके से चेक कर लिया था कि मेरा की में इशू है, तो इसीलिए मैं कीबोर्ड ही चेंज करूँगा। तो अभी इस कनेक्टर को भी मैंने ओपन कर लिया। और इस लैपटॉप का कीबोर्ड को मैं ऑनलाइन से ऑर्डर किया था। आप लोग आपका लैपटॉप के मॉडल के हिसाब से ये ऑर्डर कर सकते हो ऑनलाइन में। इसका प्राइस 500 to 700 के आसपास रहेगा, आपका लैपटॉप का मॉडल के हिसाब से रहेगा। तो देखिए ये है नया वाला कीबोर्ड। तो चलिए इसको लगा के देखते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लगा लेंगे इसका कनेक्टर। ध्यान से लगाना पड़ेगा। उसके बाद इस कीबोर्ड को भी लगा लेंगे ध्यान से। हम लोग जो तीनों स्क्रू ओपन किया था उसको लगा लेंगे अभी। अभी इसका नीचे वाला पोर्शन भी लगा लेंगे एंड तीनों स्क्रू को अच्छे से टाइट कर लेंगे। इसके बाद फिर से बैटरी को इंस्टॉल करेंगे, लॉक कर देंगे एंड अभी चेक करके देखते हैं। चलिए अभी कीबोर्ड बहुत ही अच्छे से काम कर रहे हैं। तो आप लोग इसी तरीके से आप लोगों का लैपटॉप का कीबोर्ड चेंज कर सकते हो।
अगर कीबोर्ड लगाने में आप लोगों को कोई परेशानी होता है तो हमको कमेंट कीजिए, मैं अपने हिसाब से कोशिश करूँगा। अगर इस वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड मेरा चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब इस टाइप का और भी वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।